एक दिन एक मोटा घोड़ा शहर में घूम रहा था। कुछ लोग उसे देखकर उसका मजाक उड़ाने लगे। घोड़ा उदास हो गया और डॉक्टर के पास चला गया। उसने डॉक्टर को अपनी पूरी कहानी सुनाई। डॉक्टर ने घोड़े को बेड पर बिठाया, उसे इंजेक्शन लगाया और दवा दी। कुछ दिनों बाद घोड़ा ठीक हो गया और फिर से शहर में घूमने गया। इस बार लोग उसे देखकर हैरान रह गए। उन्होंने उसकी तारीफ की और खुश होकर तालियां बजाईं। अब वह घोड़ा सभी का हीरो बन गया था। लेकिन फिर भी इस घोड़े के लिए आपने एक लाइक नहीं किया।